mode. Hey, what's up guys? This is Sion. वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ सायन टेक। तो आज इस वीडियो में हम बजट ब्लूटूथ स्पीकर का अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, जिसको हमने 200 रुपये में अमेजोन से परचेस किया है। तो बिना टाइम गवाए चलिए शुरू करते हैं। तो ये है मिनी की ब्लूटूथ स्पीकर है, जो कि हमने अमेजोन से परचेस किया है। और इसके पीछे कुछ जो है स्पेसिफिकेशन लिखा हुआ है, जो कि आप और इधर पे जो है मिनी ब्लूटूथ स्पीकर लिखा हुआ है, जो है म्यूजिक कमर्शियल के फुल स्पेसिफिकेशन स्पीकर की सारे दिया गया है। और यहाँ पे मेड इन चाइना जो है लिखा हुआ है। और इधर पे जो है कैसे यूज करेंगे, कहाँ पे कौन सा बटन मिलता है, तो सारे चीज जो है दिखा गया है यहाँ पे। तो चलिए फटाफट इसे अनबॉक्स करके देख लेते हैं, इसके अंदर क्या क्या मिलता है और क्या क्या नहीं मिलता है। और यहाँ पे आपको पहले एक यूएसबी केबल देखने को मिल जाता है, जो कि बिल्ड क्वालिटी उतना अच्छा नहीं है। एक सिंपल सा यूएसबी केबल जो है आपको चार्जिंग के लिए दिया गया है स्पीकर के अंदर। फिर आपको एक ब्लूटूथ स्पीकर, मिनी ब्लूटूथ स्पीकर देखने को मिल जाता है, और बॉक्स में और कुछ नहीं है। और फिर आपको मिनी ब्लूटूथ स्पीकर मिल जाता है देखने को। और इसको इसका बिल्ड क्वालिटी मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग इसके साथ आता है। इतना कम प्राइस में इतना अच्छा स्पीकर मिलता है। यहाँ पे यूएसबी चार्जिंग के लिए दिया गया है, और यहाँ पे यूएसबी केबल आप यूज कर सकते हैं किसी की फ़ोन के अंदर। और यहाँ पे ऑफ ऑन करने का बटन है, इसमें लाइट भी जलती है। यहाँ पे आप मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, सॉन्ग सुन सकते हैं। और यहाँ पे माइक दिया गया है, माइक किसी के साथ बात कर सकते हैं लाउड स्पीकर में। और यहाँ पे सारे बटन्स दिए गए हैं। तो आप इस स्पीकर का साउंड क्वालिटी टेस्ट कर लेते हैं, देखते हैं कि कैसे क्वालिटी में साउंड होता है। तो ये था एक बजट ब्लूटूथ स्पीकर का छोटा सा रिव्यू। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक बटन दबाइए, और ज़्यादा पसंद आया तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग यूजफुल वीडियो के लिए हमारे इस सायन टेक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मैं सायन दे आपके साथ मिलता हूँ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।